हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल बस यूं ही। तो आज हमने सोचा था कि क्या करें, कुछ मिल नहीं रहा था तो आज मैंने सोचा मैं थोड़ा खाना पीना कर लेती हूँ, चॉकलेट खाती हूँ। अरे ऐसे बकवास करती रहती है। अरे मैंने सोचा ना कि यूट्यूब पे जाऊंगा, मतलब ऐसे ही सर्च कर रहा था कि हमारी दिवाली वाली वीडियो को कितना 100 समथिंग व्यूज मिल गया है। फर्स्ट अच्छा वीडियो जो शिट नहीं, सॉरी नहीं था, बीप कर देंगे बीप। नहीं, बीप वाला एडिटिंग मुझे नहीं आता अभी फिलहाल। हाँ, तो हमने सेलिब्रेशन में हम एक इस पीस का आता हमने सोचा कि एडिटिंग वो प्रैंक वीडियोस पे हम लोग वो क्या करेंगे, उसे क्या कहते हैं, रिएक्ट करेंगे। लेट्स स्टार्ट। ये आदमी बार बार मतलब सबको अलग तो भाई वक्त बदल गया, जज्बात बदल गया, लग रहे शराब पिया है। उसको भी समझ नहीं आ रहा क्या हुआ मेरे साथ, व्हाट जस्ट हैपेंड। उसको देख, उसके हाथ में देख के भी कुछ गया। ये क्या देख रहा है, पॉटी? नहीं, पीछे तो देखो, कुछ सोच रहा है। वो आगे देख रहा है। हाँ सर, उसको पता उसने किया। गाड़ी देख, गाड़ी काम करके लोग आ रहे हैं और ये सब पे प्रैंक कर रहा है। और क्या, इसको तो मारना चाहिए। किसी ने मारा नहीं, किस्मत अच्छा है। तब तो नहीं मारा। हाँ सर। कह रहा क्या यार, क्या यार? वो चेयर लेके बच्चे को देखो। चेयर छोड़ दे भाई। न्यू पोस्ट फोन चलाने के लिए गाइस। अगर इसने फोन वाले को किया, बाई चांस फोन गिर गया होता ना, कूद दिया होगा। पीछे तो देखो। भाई सोच मत कर दे। नहीं, उसको पता चलेगा ना। उसका रिएक्शन इतना अच्छा नहीं है। उसको शायद पता चल गया था। अब प्लस ट्रेन पीछे से क्यों आएगी? हाँ। आना है तो आगे से आएगी। जो ट्रैक के बीच में चल रहा है ना, उसके साथ मजा होगा। तब भी सोच रहे कहाँ से आवाज आई। बौखला गया है। वक्त बदल गया, जज्बात बदल गया। सर किसी को कॉल करने जा रहा था, भूल ही गया किसको कॉल करना है। अपनी वाइफ को फोटो देख रहा होगा, इसलिए डर गया। इसलिए डर गया। कितने आराम से लोग ट्रैक पे चल रहे हैं, जैसे क्या गाड़ी थोड़ी आएगी। राम हो चुका है। आज के बाद कभी रेलवे ट्रैक पे नहीं मिल्खा सिंह का दोस्त लुंगी खुल जाती तो मारो मारो मार मार मार। बौखला गया है। वो ऐसा रिएक्शन देखा था कि मेरे साथ भी हुआ है। सोच रहे ट्रेन कहाँ है, कहाँ है ट्रेन? ये भी वही है ना, इसके साथ भी हुआ है ना? नहीं, इसके साथ नहीं। ऐसे ही दिख रहा था वो भी। पता नहीं, रिश्तेदार थोड़ी है। चल बता दे। हाँ बोल रहा है। नहीं तो रात भर सो नहीं पाया होता। ओ ओ देख ले भाई पीछे। ओ शिट, ये दो लोग थे ना, इसलिए डरे नहीं। हंस रहे हैं बताओ। इनको इनको पता था प्रैंक हो रहा है। और ये क्या स्टाइल है स्टेशन पे बैठने का? पॉटी स्टाइल, मतलब ओल्ड पॉटी स्टाइल। ओ पीछे पीछे जाते रहा उसके दादा वाला। वो बोल दिया अंकल है, अंकल ने किया है। अंकल घूर रहे हैं भाई। आपने नहीं किया बोला? ओ लड़खड़ाते हुए चल रहे हैं। देख ले अंकल, देख लो देख लो। गाड़ी चढ़ी वाली थी। वापस
वापस ट्रैक पे आ गए। एकदम कॉन्फिडेंस के साथ। मार क्यों नहीं रहा यार इसको कोई? मैं तो इसको वो झापड़ झापड़ मारती ये अंकल कैसे हंस रहे हैं, दांत चियर क्या चियार रहे हैं? चियर रहे। ट्रेन तो आई नहीं, किधर भाग रहे हो अंकल? उनका भुजिया गिरा नहीं यार। प्रोफेशनल। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, तो मिलते हैं